हवाओं के साथ हल्की बारिश से किसान मायूस हो गए। लालसोट उपखंड मुख्यालय सहित आसपास के ग्रामीण इलाकों में तेज हवाओं के साथ हल्की बारिश होने से किसान मायूस होते दिखाई पड़ रहे हैं। किसानों का कहना है कि पकी पकाई सरसों की फसल तेज हवाओं से आड़े गिरने और फलियों से सरसों की फसल भी बेकार होने की कगार पर है।